जिसकी जैसी सोच वो वैसी कहानी रखता है। कोई परिंदों के लिए बंदूक तो कोई पानी रखता है। हाँ, हम अपने एक्शन से बताते हैं कि हमारा मिजाज, हमारी शख्सियत कैसी है। तो अब आप ये देखिए कि आप परिंदों के लिए कितने सूझबूझ हैं, उन बेज़ुबानों के लिए आप क्या कर सकते हैं। ये मेरी पालतू चिड़िया हैं और मैं इनका ख्याल रखता हूँ और ये मुझे प्यार देती हैं। आप भी परिंदे पालें, जानवर पालें।